मरमर हॉट साउंड। और मरमर हॉट साउंड में सबसे पहले हम क्या पढ़ेंगे, डायस्टोलिक मरमर और सिस्टोलिक मरमर। डायस्टोलिक मरमर और सिस्टोलिक मरमर। तो अब देखिए डायस्टोलिक मरमर में हम कैसे याद रखेंगे। सबसे पहले देखिए ये हॉट का 4 ठो चैम्बर है, ये 4 ठो चैम्बर हो गया। और तो ये चैम्बर में देखिए ये कौन सा वाल्व हुआ, ट्राइकस स्पीड वाल्व। ये कौन सा वाल्व हो गया, मिट्रल वाल्व। ये ट्राइकस्पीड वाल्व, ट्राइकस्पीड वाल्व। ये क्या हो गया, पल्मोनरी आर्टरी। और ये एओर्टा। देखिए डायस्टोलिक मरमर कौन कौन सा है, हम कैसे याद रखेंगे। तो डी एस एल आर, DSLR, DSLR मीन्स डायस्टोलिक मरमर। तो हम यहाँ पे यल को डिलीट कर देंगे, बाकी क्या रह गया, DSR। अब देखिए डी मीन्स क्या हो गया, डायस्टोलिक मरमर, डायस्टोलिक। अब देखिए यस और आर है। सबसे पहले क्या है, यस है, उसके बाद क्या है, आर है। अब यस में देखिए, यस मीन्स क्या है, अपर पार्ट है। तो अपर में क्या क्या आ रहा है, ट्राइकस स्पीड वाल्व और मिट्रल वाल्व। तो यहाँ पे टी में यस ऐड कर देंगे तो टी एस हो गया, और यम में यस ऐड कर देंगे तो यम एस हो गया। तो ट्राइकस्पीड स्टेनोसिस और मिट्रल स्टेनोसिस कौन सा मरमर है, डायस्टोलिक मरमर। ऐसा ही आर में नीचे में क्या है, पल्मोनरी है, उसके बाद क्या है, एओर्टा है। तो दोनों में आर ऐड कर देंगे तो क्या हो जाएगा, पल्मोनरी रिग्रूगेशन और एओर्टिक रिग्रूगेशन। तो डायस्टोलिक मरमर में कौन कौन सा इंक्लूड हुआ, किस किस में डायस्टोलिक मरमर दिखा रहता है, ट्राइकस्पीड स्टेनोसिस, मिट्रल स्टेनोसिस, पल्मोनरी रिग्रूगेशन और एओर्टिक रिग्रूगेशन। ऐसा ही है। अब आया सिस्टोलिक मरमर में। सिस्टोलिक मरमर में, सिस्टोलिक मरमर में हम क्या करेंगे, उसका पूरा उल्टा करेंगे। यहाँ पे यस था, यहाँ पे आर था, तो हम यहाँ पे क्या कर देंगे, आर, यहाँ पे यस, और सेम रख देंगे टी और यम, नीचे क्या रख देंगे, पी और ए। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, पल्मोनरी स्टेनोसिस और एओर्टिक स्टेनोसिस। और यहाँ पे क्या हो जाएगा, ट्राइकस्पीड रिग्रूगेशन और मिट्रल रिग्रूगेशन। तो सिस्टोलिक मरमर में, सिस्टोलिक मरमर किस किस में दिखाई देता है, सुनाई देता है, ट्राइकस्पीड रिग्रूगेशन, मिट्रल रिग्रूगेशन, पल्मोनरी स्टेनोसिस और एओर्टिक स्टेनोसिस में। अब सेकेंड निमोनिक्स हम क्या याद रखेंगे, PVMTR, PVMTR, MTR हीरो भी है ना। तो PVMTR, तो यहाँ पे देखिए P मीन्स क्या हो गया, पैन सिस्टोलिक मरमर, पैन सिस्टोलिक मरमर। पैन सिस्टोलिक मरमर कहाँ पे दिखाई देता है, ये क्या है, S1, S2 और S1। तो यहाँ पे देखिए S1 से S2 तक में डिफेक्ट होता है, उसको क्या बोलते हैं, सिस्टोलिक मरमर। मतलब S1 से S2 तक में कॉन्टिन्यूस मरमर जाता है, उसको नाम क्या है, पैन सिस्टोलिक मरमर। वहीं पे S2 से लेके S1 तक में जो कॉन्टिन्यूस मरमर जाता है, उससे क्या बोलते हैं, डायस्टोलिक मरमर, डायस्टोलिक मरमर। तो इसका नाम क्या हो गया, पैन पैन डायस्टोलिक, पैन डायस्टोलिक। और S1 से S2 तक का जो है उस नाम क्या हो गया, पैन सिस्टोलिक मरमर। और देखिए S1 से S2 और S2 से S1 तक में डिफेक्ट हो जाएगा, मतलब S1 से लेके S1 तक में, S1 से लेके S1 तक में डिफेक्ट होगा, तो उसको कौन सा मरमर बोलेंगे, कॉन्टिन्यूस मरमर, कॉन्टिन्यूस मरमर। तो यहाँ देखिए कॉन्टिन्यूस मरमर, तो पहले हम पैन सिस्टोलिक मरमर के बारे में देखते हैं। तो यहाँ देखिए V है, PVMTR में V मीन्स क्या हो गया, VSD।
और यहाँ पे देखिए आर है, यहाँ पे यह आर, तो ये आर हो गया। उसके बाद क्या है यम, यम और टी। तो देखिए यम और टी में हम आर ऐड कर देंगे तो ये क्या हो गया यम आर और टी आर, मतलब मिट्रल रिग्रुगेशन, ट्राइकस्पिड रिग्रुगेशन, VSD में क्या दिखाई देता है पैनसिस्टोलिक मर्मर। और कॉन्टिन्यूस मर्मर है उसमें हम कैसे याद रखेंगे, कॉन्टिन्यूस मर्मर मान लेते हैं इसमें दिखाया एक्चुअली नहीं था, मान लेते हैं कॉन्टिन्यूस मर्मर COPD पेशेंट में दिखाई देता है, COPD पेशेंट में, तो पेशेंट को हम PPS लिख लेंगे, पेशेंट सब कह के। तो सी देखिए यहाँ पे CO मीन्स क्या हो गया कोएक्टेशन ऑफ एओर्टा, PD मीन्स क्या हो गया पेटेंट डक्ट आर्टेरियोसस, और देखो PPS मीन्स क्या हो गया PPS मीन्स क्या हो गया पेरिफेरल पल्मोनरी स्टेनोसिस, पेरिफेरल पल्मोनरी स्टेनोसिस। अब थर्ड निमोनिस क्या आया, हम PaS4 किस में देखा रहता है PaS4 एट्रियल फिब्रिलेशन में, एट्रियल फिब्रिलेशन में। तो देखिए P मीन्स क्या हुआ P वेव एब्सेंट, A वेव एब्सेंट, और S4 साउंड, S4 साउंड किस में दिखाई देता है एट्रियल फिब्रिलेशन में। और एट्रियल फिब्रिलेशन में से ये कौन से चैम्बर में डिफेक्ट होता है तो एट्रियल फिब्रिलेशन होता है, तो यहाँ पे देखिए ये चैम्बर हो गया 4 चैम्बर, 4 चैम्बर, ये कौन सा चैम्बर है लेफ्ट एट्रियम और राइट एट्रियम। इफ राइट एट्रियम में एट्रियल फ्लूटर होता है, एट्रियल फ्लूटर, और लेफ्ट एट्रियम में एट्रियल फिब्रिलेशन। तो यहाँ पे PaS4 के थ्रू हम एट्रियल फिब्रिलेशन में क्या क्या दिखाई देता है ये हमको याद रहेगा। नेक्स्ट, और यहाँ पे देखिए DCM मीन्स क्या हुआ डायलेटेड कार्डियोमायोपैथी। डायलेटेड कार्डियोमायोपैथी में क्या है, जो ये चारों चैम्बर जो है हार्ट का, ये सब चारों चैम्बर डायलेट हो जाता है, डायलेटेड ऑल 4 चैम्बर, इसी को हम क्या बोलते हैं डायलेटेड कार्डियोमायोपैथी। और डायलेटेड कार्डियोमायोपैथी में कौन सा मर्मर सुनाई देता है डायक्रोटिक पल्स, डायक्रोटिक पल्स किस में दिखाई देता है DCM में। उसके बाद एनाक्रोटिक पल्स किस में दिखाई देता है एनाक्रोटिक पल्स। तो यहाँ पे देखिए A है, यहाँ पे S है, तो ये दोनों को हम जोड़ देंगे तो क्या हो जाएगा AS। और एओर्टिक स्टेनोसिस में कौन सा पल्स दिखाई देता है एनाक्रोटिक पल्स। तो वहीं पे हम नेक्स्ट पल्स के बारे में भी पढ़ लेते हैं। 20 फ्रेन पल्स मर्मर किस में सुनाई देता है 20 फेरेंस पल्स मर्मर किस में दिखाई देता है, तो हम इसके लिए हम क्या याद रखेंगे ABC। B से क्या हो गया 20 फ्रेंच पल्स मर्मर। और यहाँ पे देखिए A से क्या हो गया एओर्टिक स्टेनोसिस और एओर्टिक रिग्रुगेशन में दिखाई देता है। C से क्या हो गया कार्डियोमायोपैथी, कौन से कार्डियोमायोपैथी में HOCM। इतना पल्स का डिस्कस हो ही गया, तो एक और पल्स के बारे में हम डिस्कस कर लेते हैं पल्सेस पैराडॉक्सस। पल्सेस पैराडॉक्सस, पल्सेस पैराडॉक्सस किस में दिखाई देता है, मान लो
COPD पेशेंट जो है उसको सुपीरियर वेना कावा ऑब्स्ट्रक्शन हुआ है। तो देखो COPD वाला पेशेंट को क्या हुआ है, सुपेरियर वेना कावा ऑब्स्ट्रक्शन और कार्डियक टेम्पेंडोज। तो देखिए पल्सस पैराडॉक्सिस किसमें दिखाई देता है, एक हो गया COPD पेशेंट में, एक हो गया कार्डियक टेम्पोंडी पेशेंट में, एक हो गया सुपेरियर वेना कावा ऑब्स्ट्रक्शन, ये तीनों में दिखाई देता है। मैं ये पल्स बार ये जो है वो PDF में टेलीग्राम चैनल पे हम रख देंगे, और टेलीग्राम चैनल का मैं लिंक सब नीचे में मैं रख देंगे, तो आप ये PDF डाउनलोड कर सकते हैं। और थैंक यू वीडियो देखने के लिए।